तुझे बदला लेने के लिए ये पाले हुए कुत्ते और भाड़े के टट्टुओं की जरूरत पड़ती होगी, लेकिन मुझे इनकी कोई जरूरत नहीं है। मैं अकेला ही तेरी ऐसी हालत करूंगा कि जिंदगी भर होता रहेगा। इतने मजे से गोली मारूंगा जैसे मेले में गुब्बारे पर गोलियां चलाते। मर्डर भी वही करूंगा और इन्वेस्टिगेशन